नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, एलर्जी अस्थमा सेंटर की ओर कोलकाता की ओर से। बहुत लोगों का नाक से कंटिन्यूअस पानी आते रहता है। इतना पानी आता है कि रुमाल के पीछे रुमाल भीग जाता है। जैसे मानो नाक के पीछे मोटर बैठा है, वो पानी पंप सप्लाई कर रहा है। आज ये लेके चर्चा करेंगे। आशा करता हूँ आप लोग स्वस्थ हैं, खुश हैं, खुशहाल हैं। आप लोगों को धन्यवाद देता हूँ बहुत सारा लाइक, कमेंट, शेयर करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए। और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किए हों, घंटे का बटन दबा के अगर ऑल दबाएंगे तो सबसे पहले वीडियो आपको मिलेगा। वीडियो पसंद है तो एक लाइक बनता है। तो बहुत सारे लोगों को ये नाक से कंटिन्यूअस पानी गिरने वाला चलते रहता है। नॉर्मल भी रहेंगे, नाक से टप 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 पानी गिरते रहेगा। रुमाल पे रुमाल एक साथ घर से निकलने टाइम में 2 4 5 रुमाल लेके ही निकलना पड़ता है और घर आते आते वो सारा खत्म हो जाता है। इसको एलर्जिक राइनाइटिस बोलते हैं। एलर्जिक राइनाइटिस इसलिए क्योंकि एलर्जी के कारण, एलर्जी जनित राइनाइटिस, नाक का बहना। और ये 2 तरह का होता है, एक पेरिनियल होता है, एक सीजनल होता है। पेरिनियल मतलब सालों भर लगा रहता है, और किन्हीं-किन्हीं को सीजनल होता है कि कुछ-कुछ मौसम में, स्पेसिफिक मौसम में ये परेशानी होता है। तो ये एलर्जिक राइनाइटिस, जब एलर्जिक नाम है तो कहीं न कहीं बैकग्राउंड में एलर्जी है। तो इसका अगर निवारण करना है तो बैकग्राउंड वाला एलर्जी को खोज के निकालना पड़ेगा। बैकग्राउंड वाला एलर्जी अपन हाथ में मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट करके निकाल सकते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या वर्ल्ड एलर्जी ऑर्गेनाइजेशन की ओर से जो गोल्ड स्टैंडर्ड ऑफ एलर्जी टेस्टिंग है वो मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट है। स्किन प्रिक टेस्ट का नाम आते अपने दिमाग में आता है कि स्किन प्रिक मतलब बहुत सारा सुई, नीडल चुभ होना, ब्लीडिंग होना, वूजिंग होना। नहीं, ऐसा नहीं है। अपने यहाँ जो एलर्जी टेस्ट होता है वो मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट है, जर्मन टेक्नोलॉजी। इसमें कोई ब्लीडिंग वूजिंग पेन नहीं होता। छोटे-छोटे बच्चे भी बहुत आराम से कराते हैं। जब ये एलर्जी टेस्ट हम लोग कर लेंगे तो हम अपने पहचान कर पाएंगे किन-किन चीज़ों से हो रहा है। उसके खिलाफ स्पेसिफिक वैक्सीन बना के बॉडी में उसके अगेंस्ट में इम्यूनिटी जब डेवलप हो जाएगा तो इससे निजात पाना संभव है। बहुत सारे बंधु हमारे फ़ोन करते हैं या व्हाट्सएप करते हैं कि डॉक्टर साहब ऑनलाइन कुछ व्यवस्था कर दीजिए, हम दूर के हैं, ये वो। देखिए, इसके लिए एटलीस्ट कम से कम एक बार आपको पर्सनली आना पड़ेगा, क्योंकि ये मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट हाथ के चमड़े पे होगा, आपके हाथ पे होगा। और फ़ोन और वीडियो कॉल में तो आपका हाथ का चमड़ा मेरे को नहीं मिलेगा। एटलीस्ट पहली बार के लिए ये एलर्जी टेस्ट करने के लिए आएँ। उसके बाद का जो प्रक्रिया है वो सारा हम लोग आपको फ़ोन से सपोर्ट दे सकते हैं, ये सारा चीज़ कर सकते हैं। अर्थात आप किन्हीं को अगर ज़रूरत पड़े तो नीचे दिए गए अपॉइंटमेंट नंबर में फ़ोन करके अपॉइंटमेंट लेके आके ये परिसेवा ले सकते हैं। मैं कलकत्ते में मौलाली में बैठता हूँ और कहीं नहीं बैठता हूँ। और आप अपॉइंटमेंट अगर लेके आते हैं तो परिसेवा देने के लिए हम लोग प्रस्तुत हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक दबाएंगे, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करेंगे। आज के लिए इतना ही। मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, एलर्जी अस्थमा सेंटर की ओर से। अगर और कोई जिज्ञासा एलर्जी संबंधित आपका है तो नीचे कमेंट में अगर लिखेंगे, मैं कोशिश करूँगा अगले वीडियो में आपके लिए बनाऊँ।